एनिमल सेल के बारे में। जो एनिमल सेल का बायोलॉजिकली नेम होता है वो होता है साइटो। और इसकी स्टडी, जैसे कि आप सेल को स्टडी कर रहे हो, एनिमल सेल, ह्यूमन सेल या फिर प्लांट सेल, किसी भी सेल को स्टडी कर रहे हो या फिर डेड सेल को भी स्टडी कर रहे हो तो उसको साइटोलॉजी कहते हैं। और जो डेड सेल को जिसने खोज करी थी और उसको देखा था वो था रॉबर्ट हुक। तो जो इसने लाइव सेल को करा था उसका नाम था एंटोनी वैन लीeuwenhoek। Cell is the structural and fundamental unit of life. It is also the smallest and the most basic biologically unit of living organism. तो जैसे एक अपार्टमेंट होता है, एक अपार्टमेंट है, वैसे ही हमारी पूरी बॉडी होती है। तो जैसे कि अपार्टमेंट बहुत सारे फ्लैट से होता है, फ्लैट ये जो ये दिख रहा है ये अपार्टमेंट का एक पार्ट है जिसको फ्लैट कहते हैं। तो उसी तरह से हमारी बॉडी का ऑर्गेनिज्म सिस्टम है। तो जैसे ही अपार्टमेंट में फ्लैट होता है, अपार्टमेंट बहुत फ्लैट से बन के
ऐसे ही। तो अगले पे चलते हैं जो है वैक्यूल्स। जो वैक्यूल्स होते हैं उनको हिंदी में राजधानी कहते हैं, जो वाटर स्टोरेज का काम करते हैं। छोटा छोटा काम कहाँ है? ये राइबोसोम है, और ये राइबोसोम एक प्रोटीन मैन्युफैक्चर का काम करते हैं। जैसे कि एक मशीन होगी, जैसे कि किसी की मशीन हो, जैसे कि कैसे भी मशीन हो, जैसे कि फ्यूल, प्लास्टिक, उनमें जो भी लगता हो, जो मशीन है, और उसी मशीन की तरह हमारा एक राइबोसोम है जो कि mRNA को मैन्युफैक्चर करता है और एक प्रोटीन में बदल देता है। तो ये राइबोसोम का काम है अपना। जो पांचवें पे चलते हैं जिसका नाम है गोल्जी बॉडी। ये गोल्जी बॉडी होता है जैसे कि प्रोटीन हमारे ह्यूमन सेल में तो बनती है, एनिमल या फिर ह्यूमन दोनों सेल में प्रोटीन बनते हैं, और प्रोटीन जो गोल्जी बॉडी, जिसको गोल्जी एपैरेटस भी कहते हैं, उसके अंदर जाता है। तो जो उसको पैकेज करा जाता है, मतलब कि इतने दो, एक ऐसे तो उसको कंबाइन कर देता है और एक छोटे से पैकेट में जो बहुत स्मॉलर होता है और इजी टू कैरी आउट हो जाता है। तो ये राइबोसोम 4 और गोल्जी बॉडी 5। अब छठे नंबर पे चलते हैं। छठे नंबर का माइटोकॉन्ड्रिया। जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है, तो आप सोच रहे होंगे कि इनको एनर्जी कहाँ से मिलती है। तो एनर्जी माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर बनती है, जो कि माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर एटीपी बनते हैं, जो कि एनर्जी का एक संसाधन है हमारी सेल के अंदर। ये जो माइटोकॉन्ड्रिया है। अब 7वें नंबर पे लाइसोसोम्स। जो लाइसोसोम होते हैं वो कुछ अलग ही होते हैं राइबोसोम से। तो इनका नाम सेम जैसे लग रहा हो, पर ये लाइसोसोम जो पार्ट खराब होता है, जैसे कि ये गोल्जी बॉडी खराब हो गया, तो ये इसका पाचन करेगा, क्योंकि इसके अंदर डाइजेस्टिव एंजाइम्स होते हैं, बहुत पावरफुल होते हैं, जो इनको पाचन करने के लिए होते हैं। और बॉडी में ये राइबोसोम द्वारा मैन्युफैक्चर कर देगा प्रोटीन्स को, और उसके बाद उन्हीं प्रोटीन से द्वारा गोल्जी बॉडी बना लेगा। तो अगले नंबर पर चलते हैं 8वें पे। तो अगला है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। जो ये न्यूक्लियस होता है, उसका न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होता है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए। तो ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जो इसको प्रोटेक्ट कर रहा है, और ये है न्यूक्लियस। न्यूक्लियस इसके अंदर, ये तो न्यूक्लियोलस है, तो ये न्यूक्लियस का मेम्ब्रेन है। और तो थोड़ी सी गलती हो गई थी, तो ये न्यूक्लियस है अंदर, न्यूक्लियस मेम्ब्रेन के अंदर असली न्यूक्लियस होता है। और यहाँ ये न्यूक्लियस है, और दूसरे पे न्यूक्लियोलस, या न्यूक्लियोलस यहाँ देख सकते हैं, और यहाँ ये क्रोमोसोम्स है। ये न्यूक्लियोलस और क्रोमोसोम्स के बीच में ही करते हैं। क्रोमोसोम में कुछ ऐसे स्ट्रक्चर होता है जैसे कि एक्स, पर उसमें यहाँ गोल सा होता है उनके एंड में, तो जैसे कि एक्स होता है वैसे होता है, पर बीच में वो जुड़ा नहीं होता है, ये जोड़ी में होते हैं। एक साइड एक्स की, वो एक साइड है, और दूसरी मतलब कि जोड़ी में होते हैं। और हमारी बॉडी में ऐसे 40 या फिर रुको जिसमें 46 क्रोमोसोम्स हमारी बॉडी में होते हैं, जो कि माता और पिता से दिए जाते हैं, माता पिता का आधा करके। पर आप सोच रहे होंगे कि माता पिता के तो मतलब कि जो क्रोमोसोम्स है वो कम हो जाएंगे, तो जो उनकी कॉपी आधे क्रोमोसोम्स की कॉपी करके फिर चिल्ड्रन के अंदर भेजा जा सकता है। जैसे कि फादर का कुछ डीएनए लेके उसमें डाल दिया, तो और मदर का एक डीएनए लेकर जा रहा है, मतलब कि जो बच्चा होगा वो फादर और मदर का कंबाइंड होगा। तो अगले नंबर पर
जाएगी, मतलब कि बटेगी नहीं भाई। ये न्यूक्लियस आधा होकर थोड़ी सेंड होगा, ये छोटे यहाँ रहेगा, तो इसकी पहले कॉपी करता है सेंट्रोसोम, इसको देख लेता है और फिर इसको छोटा कर देता है और दूसरी सेल यहाँ से निकाल। वैसे सेंट्रोसोम ऐसा नहीं होता है, उस सेल के बाहर एक बड़ा सा निकला होता है, उसको सेंट्रोसोम कहते हैं। जब इस सेंट्रोसोम को यहाँ पूरा का स्ट्रक्चर पता चल जाएगा तो वो फूलने लगता है और सेल को थोड़ा सा छोटा कर देता है, क्योंकि जो सेल मेम्ब्रेन है वो भी दूसरी सेल को बनाने में लग जाता है। तो ये सेल छोटी, मतलब कि दोनों का साइज ऐड करके कोई सेम साइज होगा, तो इसमें भी सेल के पास एक होता है। सेल द्वारा ग्रो हो जाती है, ऐसे दो बिग एडल्ट सेल बन पाती हैं और ऐसे करके टिश्यू, ऑर्गन सिस्टम और हमारी पूरी बॉडी ऐसे जन्म लेते हैं। तो जो ब्रेन होता है उसके अंदर बहुत कम सेंट्रोसोम होता है, तो जो कैंसर होता है वो ब्रेन में कैसे लग जाते हैं, तो ब्रेन में अंदर कुछ सेल्स होते हैं जो एक पार्ट को कहते हैं, जिसको कोई भी नाम उस पार्ट का, पर वो सेल उन सेल से बने होते हैं जिनमें सेंट्रोसोम। अभी जो कैंसर बीमारी होता है